तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवांग। आप देख रहे हैं टेक्निकल किंग शिवांग यूट्यूब चैनल। तो सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल किंग शिवांग यूट्यूब चैनल को। सब्सक्राइब बटन में क्लिक करके और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम लेके आए एक नई अनबॉक्सिंग, नए एक डिब्बे को खोल के बताएंगे उसके में क्या है, जो कि है सैमसंग नोट 8 फ़ोन। काफ़ी हिट हुआ ये फ़ोन। तो देखते क्या है इसके डिब्बे में, क्या बॉक्स कंटेंट्स है, क्या इसके मैन हाइलाइट्स है, कैसा कैमरा है और क्या क्या चीज़ें हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ तो दोस्तों ये फ़ोन है आईफोन 10, आईफोन 8 और गूगल पिक्सल 2 एक्सएल से काफ़ी सस्ता। तो ये फ़ोन है सबसे बेस्ट। और साथ ही साथ इसमें आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट सेंसर, ऑडियो जैक, जो कि नहीं है हमारी गूगल पिक्सल एक्सएल में। साथ ही साथ जो आईफोन एक्स है उसमें आपको मिलती है एक फेस आईडी फंक्शन, जो कि इसमें नहीं है। तो अगर सैमसंग अपने अगले वीडियो में अपने किसी मोबाइल में एक करता है तो ये सैमसंग का फ़ोन हिट होगा। तो चलिए अब इसकी शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। तो सबसे पहले हमें ये डब्बा मिल जाता है, देखने में काफ़ी अच्छा डब्बा है। उसके ऊपर कुछ लिखे हुए इसके मैन हाइलाइट्स और ऊपर से डली हुई है एक पॉलिथीन बैग। तो यहाँ दोस्तों अनबॉक्सिंग हो गई है स्टार्ट। स्लीव के कवर को हटाने के बाद हमें मिल जाता है एक और बॉक्स, जिसमें रखा है हमारा ब्लैक मिड कलर का सैमसंग नोट 8 फोन। और जो स्लीव का ऊपर वाला कवर है उसमें हमें मिलते हैं इसके कुछ मैन हाइलाइट्स की चीज़ें, जो कि इसमें लिखी हुई है। तो यहाँ पे कुछ इसके स्क्रीन, इसके कैमरे, कौन सा वर्जन को ऐड कर, प्रोसेसर, 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा और इरिस वाटर एंड डुअल रेजिस्टेंट, ये सब कुछ इसमें बता देते हैं कि कुछ इसकी फिजिकल फीचर्स पहले ही बता देते हैं जो इसमें क्या लिखा हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो काफ़ी चीज़ें लिखी हुई है। वायरलेस चार्जिंग हो सकती है इसमें, जो कि काफ़ी अच्छा फंक्शन है। यानी कि आप अपने फ़ोन को जो चार्जर होते हैं जिनमें केबल होती है उनके बिना भी से चार्ज कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा फ़ोन है, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसमें ये फंक्शन। और साथ ही साथ इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है वो थोड़ा पीछे है, वो आप देखिए तो आपको मैं बताऊँगा। यहाँ पे इसका जो साइड में वो आता है, इसके साइड में एक इसका कोड टाइप का जो है एक स्कैनर। तो इसे हटाते हैं और करते हैं हमारे सील को ब्रेक और देखते हैं कौन के डिब्बे के अंदर क्या है। तो यहाँ पे हमने कर दिए सील ब्रेक और उसके बाद हमने अपना आईफोन नोट 8 का हमने बॉक्स खोला है। और सबसे पहले हमें मिल जाता है एक ब्लैक मिड कलर का हमारा आईफोन नोट 8 फोन, जो कि है दिखने में काफ़ी अच्छा। और सबसे इसके नीचे मिल जाते हैं आपको कुछ कैमरे, इसके 2 कैमरे हैं, 2 फ्लैश लाइट और फिंगरप्रिंट सेंसर। हम इसे कर देते हैं ऑन, बगल में रख देते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो आपको मिल जाता है एक इसका बैक कवर, जो कि बिल्कुल फ्री है, काफ़ी अच्छा है। और फ़ोनों में वैसा हमें ट्रांसपेरेंट मिलता है, बट लेकिन यहाँ पे अच्छा मिल रहा है। और सबसे पहले आपको जैसे ही इसको ओपन करते हैं तो आपको मिल जाती है कुछ मैनुअल गाइड्स और एक सिम इजेक्ट टूल, जिससे आप कर सकते हैं अपने इजेक्ट ट्रे को आउट। तो यहाँ दोस्तों मैं बता दो ये है सिम इजेक्ट टूल, काफ़ी दिखने भी ये सिम इजेक्ट टूल काफ़ी अच्छा है। मैं आपको बता दूँ कहाँ इसमें डलता है। तो यहाँ पे जो सिम इजेक्ट टूल डलती है उसमें आपको ये अपना टूल करके ओपन करना है। फिर यहाँ पे दोस्तों आपको मिल जाता है USB Type-C बेस्ड OTG एडेप्टर, जिससे आप अपनी OTG को कनेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ मिल जाता है USB Type-C टू माइक्रो USB कन्वर्टर, जो कि एक काफ़ी अच्छी चीज़ है आपके लिए। जो इसमें ऑडियो जाएगा तो इसमें डॉगल मिलेगा नहीं। साथ ही में आपको मिल जाता है एक चार्जर, जो कि सैमसंग अपने काफ़ी मोबाइल में यूज़ करता है। फास्ट चार्जिंग है ये 24 वॉट का। और साथ ही साथ हमारी जो अच्छी चीज़ है जिसका हम वेट कर रहे थे वो है ईयरफोन विद अपने एक्स्ट्रा ईयरबड्स के साथ। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सुना, ये है काफ़ी अच्छा ईयरफोन। और इसमें आपको मिल जाते हैं एक्स्ट्रा ईयरबड्स, ये देख सकते हैं आप, इसमें 6 ईयरबड्स आपको मिल जाते हैं, जो कि ईयरफोन में काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमारी ईयरफोन टूट जाती है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही में आपको मिल जाती है USB Type-A टू C केबल, जिससे आप कर सकते हैं अपने मोबाइल को चार्ज। और मिल जाते हैं इसमें कुछ एक्स्ट्रा एसवा जिससे आप कैसे कनेक्ट करें। और जो आईफोन 8 में नहीं मिले थे वो इसमें मिल जाती चीज़ें। ये सब चीज़ें थी इसके डब्बे में, काफ़ी सारी चीज़ें निकल आई दोस्तों, अब कुछ बचा नहीं। तो एक बैक कवर, ये USB टाइप
कन्वर्टर, ये सब चीज़ें आपको मिल गई, यानी कि 67,900 रुपीज़ का इंडियन यूनिट में। इतने में भाई और क्या मिलेगा भाई, इतना मिल गया और इतना अच्छा फ़ोन मिल गया, जो कि इसकी स्क्रीन है काफ़ी बड़ी। तो देखते हैं इसके फिजिकल वो फीचर्स, ओवरव्यूज़, कैसा है फ़ोन, क्या इसके मकसद है। और सबसे पहले यहाँ पे मैंने कर लिया है पोकेमॉन गो गेम डाउनलोड। रिव्यूज़ के बारे में आपको बताता रहूँगा कि कैसा इसका फ़ोन का फंक्शन है, क्या इसके मेन हाईलाइट है, क्या कैमरा है और कैसे इसके प्राइमरी कैमरा वर्क करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसका जो मेन कैमरा है, जो फ्रंट कैमरा कहते हैं हम इसे, वो है 12 मेगापिक्सल का, जो कि 2 है इसमें। और साथ ही साथ इसमें आपको मिल जाता है AF का f2.4 OIS वर्जन। इस कैमरे का ये जो वर्जन है वो काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं आप क्या क्वालिटी है इस कैमरे की, जो मैंने आपको पिछली दिखाई थी वो भी काफ़ी अच्छा है। और अब इसके बात करते हैं प्राइमरी कैमरे की। तो जो प्राइमरी कैमरा है वो हमारा हो सकता है 10x तक डिजिटल जूम, यानी कि जो इसका जूम है वो भी काफ़ी अच्छा है, आप इससे कर सकते हैं काफ़ी अच्छा जूम। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। तो इसका 64 बिट 10np प्रोसेसर है CPU का, और इसमें ऑक्टा कोर आपको मिल जाता है, और 2.3 क्वाड कोर प्रोसेसर इसमें आपको डला हुआ पहले से मिलता है। और जो आपको इसमें अपडेट मिलेंगे वो है चांस कि आपको मिल सकता है इसमें अगला अपडेट ओरियो का, जो कि आप जानते हैं काफ़ी फेमस अपडेट है, 8.0 के नाम से वो अपडेट है। तो यहाँ पे दोस्तों अब इसके बारे में, आप इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं दोस्तों। तो ये सुपर एमोलेड डिस्प्ले इसके में आती है 6.3 इंचेस की, क्योंकि इसमें नीचे जो बटन्स है, नेविगेशन बटन्स, वो नहीं है, इसलिए इसका साइज बड़ा है और वो पूरे में है आपकी स्क्रीन। तो यहाँ पे इसकी मेमोरी की भी बात कर लेते हैं। तो एक्सपेंडेबल मेमोरी यहाँ पे 256 GB है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, और रैम साइज 6 GB है, वो भी काफ़ी अच्छी है। और इसमें आप जो सिम स्लॉट है वो ऐसी कर सकते हैं, आप इसमें एक नैनो सिम डाल सकते हैं, और क्या नाम है माइक्रो SD कार्ड, या फिर दोनों नैनो सिम डाल सकते हैं। यानी कि आप एक साथ माइक्रो SD कार्ड और दोनों सिम नहीं डाल सकते, जिसमें आपको मिल जाता है LTE और सारे मोबाइल ऑपरेटर के साथ। यहाँ पे वाईफाई की बात है तो वो भी सही है, ब्लूटूथ भी इसमें सही है। ऑपरेटिंग सिस्टम अभी इसमें जो डल के आएगा वो होगा 7.1, और साथ में आपके साथ इसको मिल जाती है एक टच स्क्रीन, जिससे आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इसे ड्रॉ कर सकते हैं, जो ड्रॉ करेंगे वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे काफ़ी सारे सेंसर से भरा हुआ है फ़ोन, जो है एक्सीलरोमीटर, बैरोमीटर, फिंगरप्रिंट सेंसर, गैरो सेंसर, जियो मैग्नेट सेंसर, हॉल सेंसर, साथ ही साथ आपको मिल जाता है एक मेन सेंसर जो है हार्ट रेट सेंसर, RGB लाइट सेंसर, इरेज सेंसर और प्रेशर सेंसर भी आपको इसमें मिलेगा। फिंगरप्रिंट जो सेंसर है वो है इसके पीछे, तो थोड़ी शायद दिक्कत हो आपको, क्योंकि अगर आपने लिया है आज तक कभी MI का फ़ोन या iPhone 8, तो जो आप आगे करते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर या करते हैं पीछे, उसमें आपको लगता है उसी की तरह आप ना करें, क्योंकि ये जो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है वो है कैमरे के बगल में। तो यहाँ पे इसका जो फिजिकल स्पेसिफिकेशन है वो आपको बता देते हैं। ये है 3300 mAh की इसकी बैटरी, और 195 ग्राम का ये फ़ोन है, हल्का फ़ोन है दोस्तों, अच्छा लगेगा आपको। और सबसे ज़्यादा आपको S पेन मिल जाता है, जो मैंने अभी आपको बताया था, जिससे आप ड्रॉ कर सकते हैं, देख सकते क्या है। और इस पर आपको दो फ्लैश लाइट मिल जाती हैं। तो दोस्तों मेरे लिए ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा मुझे, क्योंकि इसमें दोनों में है डबल कैमरा, डबल फ्लैश लाइट, और साथ ही साथ काफ़ी क्यूट सा फिंगरप्रिंट सेंसर, और इसकी जो बैटरी है वो भी अच्छी है, iPhone 8 से सस्ता है। और साथ ही साथ आपको ये Google Pixel 2 XL से भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है ये। इसमें कुछ इसकी जो स्क्रीन है वो भी काफ़ी अच्छी है, 6.3 इंच की स्क्रीन है, जो आपको अच्छे से ब्राइटनेस और भी चीज़ें आपको बताएगी। हमने तो काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि अब आपको आएगी इसमें तो प्रॉब्लम जो मैंने पहले ही आपको बताई थी। और अगर आप नोट सीरीज़ या S पेन के फ़ैन है या आपको अच्छा लगता है, तो आप ये फ़ोन कंसीडर कर सकते हैं अपने लिए। बाकी तो मैं आपको बताता हूँ कि ये फ़ोन मेरे लिए काफ़ी अच्छा है। और साथ ही साथ इसमें
ये जो दूसरी चीज़ है वो है इसकी बैटरी जो है 3300 mAh की, यानी कि कंपेयर करें अगर S8 प्लस से भी सैमसंग के तो उससे थोड़ी कम है। यानी कि जो बैटरी है उसमें थोड़ी इसमें डिफरेंस आई है, जो हमें नहीं चाहिए थी वो इसमें आ गई है। आज तक लोग जिसमें बैटरी के लिए ही जाते हैं। और कैमरा इसके बैक लुक ये सब, फ्रंट कैमरा ये सब आपको सब अच्छा मिल जाता है, साइड लुक भी अच्छा मिल जाता है। एस पेन आपको जो अगर अच्छा लगता है उसकी वजह से ज़्यादा इसकी कॉस्ट होगी। और दोस्तों यहाँ पे इसकी जो प्राइस है वो आ जाती है काफ़ी अच्छी। यहाँ पे दोस्तों जो मेन चीज़ है वो यही है कि यहाँ पे कम मिल जाती है आपको बैटरी और फिंगरप्रिंट सेंसर। तो अगर ये दो चीज़ सैमसंग अगले फ़ोन में अच्छा करके और उसमें थोड़े फंक्शंस डाल के कर दे तो डेफिनेटली वो विन हो जाएगा हिट, और काफ़ी ज़्यादा उसकी होगी बिक्री। तो यहाँ पे दोस्तों हम करते हैं अपनी वीडियो को क्लोज। अब बताते हैं हम आपको कि हमारी ये जो वीडियो है वो ब्रॉट हुआ है फ़ोन रेस्क्यू। तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक करिए और देखिए कि ये फ़ोन रेस्क्यू असल में है क्या।